ये देखो भाई, ये जो वेंटो पोलो के कनेक्टर होते हैं ना, ये देखो कैसी पैकिंग में करके रखते हैं। तो एक स्क्रैचेस नहीं आना चाहिए इसके हिसाब से सब। ये देखो, इसकी भी नीचे है और नीचे भी है। ये बना के लेना पड़ता है, रेडीमेड मार्केट में अवेलेबल नहीं होती इजीली। ये देखो किसका माल। बाद में इसका पाइप बनाना चालू करेंगे। इसमें खासियत है कि डायरेक्शन किधर भी होल का डायरेक्शन अपन सिलेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पाइप लगाने के लिए, ऊपर नीचे साइड में। ये देखो डायमेंशन देखो, परफेक्ट फिनिशिंग के साथ माल आता है। देखो ब्रेजिंग करने का थोड़ा सा एक कलर डाल हो जाता, लेकिन मशीनिंग देखो ओरिजिनल पार्ट। आपको अगर इस टाइप से चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। देखिए इसमें तो है, इसमें भी है, इसमें नीचे देखो कितने सारे कनेक्टर। ये सभी एक ही बॉक्स में डाल देंगे। कितना माल रखे और कितना नहीं। अगर आपको इस टाइप से कनेक्टर लगते हैं, कनेक्टर की रिक्वायरमेंट है किसी की, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। G9 टाइप का माल मिल जाएगा। देखो भाई साहब, ये देखो इस टाइप का माल। इस टाइप का रिक्वायरमेंट है तो आप मुझसे कांटेक्ट करो। सभी टाइप के कनेक्टर मिल जाएंगे, ठाकरे कार एसी नागपुर के नाम से या फिर अकोला के नाम से, दोनों जगह हमारी दुकान है। इससे कांटेक्ट कर सकते हो। रिक्वायरमेंट जब भी रहेगा आप फ़ोन करो, माल अवेलेबल हो जाएगा।